हाय, मैं हूँ डॉक्टर धनश्री और आज मेरे हाथ में जो डिवाइस है हम इसे फीटल डॉपलर कहते हैं। तो फीटल डॉपलर एक ऐसा डिवाइस है जो बच्चे की धड़कन हमें सुनने में हेल्प करता है। तो जब आप आपके एएनसी विजिट्स के लिए आपके गायनेकोलॉजिस्ट को मिलते हो तो ओपीडी बेसिस पे हम इससे बच्चे की धड़कन सुन सकते हैं। धड़कन नॉर्मल हो तो आपका बच्चा सेहतमंद है, इसका इंडिकेशन होता है। इसके दो पार्ट्स है, ये होता है प्रोब जिसको जेली की मदद से हम एब्डोमेन पे लगाते हैं और ये मेन मशीन है जिसपे हमें एक स्क्रीन है जिसमें बच्चे की हार्ट रेट दिखती है। नॉर्मल बच्चे की हार्ट रेट होती है 110 से लेके 160 के बीच में। ये पावर बटन है, ये वॉल्यूम बटन्स है और इसमें स्पीकर है जिससे हमें एक पैटर्न सुनाई देता है। यूजुअली बच्चों की धड़कन तेज होने की वजह से ये घोड़े के दौड़ने की आवाज या फिर पटरी से एक रेलवे जा रही है उतनी तेज आवाज आती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डिवाइस है।